आप सभी को मेरा नमन। मेरी आज की कविता है भारत माँ के बेटे। मुझे तो चलते जाना है, अपना मुकाम बनाना है, चाहे हो पथरीली राहें, सीना चीर जाना है, हर तूफानों से लड़ जाना है, मुझे तो चलते जाना है। मैं भारत माँ का बेटा, तेरी लाज बचाना है, झंडा ऊंचा रहे हमारा, ये सबको बतलाना है, मुझे तो चलते जाना है, अपना मुकाम बनाना है। जिसने भी यहाँ मुड़कर देखा, उसका सीना चीर जाना है, तेरी लाज बचाना है। नतमस्तक हूँ इस धरती का, तेरा सम्मान बचाना है। मैं भारत माँ का बेटा, मुझे तो चलते जाना है। तो उम्मीद करती हूँ ये कविता आप लोग को अच्छी लगी होगी। और आज मैं आपको एक दूसरी कविता सुना रही हूँ, प्रकृति की गोद में। प्रकृति की गोद में एक दिन सबको जाना है, प्रकृति से न करो छेड़छाड़, ये सबको बतलाना है। गर किया छेड़छाड़ तो एक दिन प्रलय आना है, प्रकृति की गोद में एक दिन सबको जाना है। दिया जो प्रकृति ने धरोहर, इन सबको बचाना है। नदियाँ झरने पानी कलकल, सहेज सहेज रख जाना है, प्रकृति की गोद में एक दिन सबको जाना है। तो मैं आशा करती हूँ कि ये कविता भी आप लोग को अच्छी लगी होगी। एक और मेरी कविता है मेरे पिता पर। आज मेरे पिता मेरे समक्ष नहीं है, परंतु मैं उनके प्यार को महसूस कर पाती हूँ। तो आज मैं आपके सामने ये प्रस्तुत कर रही हूँ। नाजों से मैं पली बढ़ी, आँखों में लिए सपना कई, नाजों से मैं पली बढ़ी, आँखों में लिए सपना कई। मेरी चिंता करते रहे, यूं ही तुम घुलते रहे। प्यार कभी जताया नहीं, आपने कभी बताया नहीं। याद है वो घड़ी जब मैं थी बीमार पड़ी, रात भर जागते रहे, थपकी दे सुलाते रहे। अपनी गोद को मेरा सिरहाना बनाते रहे। पापा आपने कभी बताया नहीं, प्यार हमें जताया नहीं। अपनी परेशानी छुपाते रहे, हरदम मुस्कुराते रहे। मेरी चिंता करते रहे, यूं ही तुम खुलते रहे। आई थी जब विदाई की घड़ी, आँखों में थी आंसू बड़ी, सब ने देखा था वो घड़ी। पापा आपने कभी बताया नहीं, प्यार कभी जताया नहीं। तो ये कविता भी आप लोग को अच्छी लगी होगी, मैं ये उम्मीद करती हूँ। और इस आशा के साथ कि आप मुझे बहुत सारा प्यार देंगे। एक और कविता सुना रही हूँ। एक आदत सी हो गई थी तेरी, आइए सुनते हैं। तेरा मेरी तरफ ऐसे खुशियों में आना, और गम के वक्त मुझे अकेला छोड़ चले जाना, एक आदत सी हो गई थी तेरी। तेरा मेरे सपनों में आना, और सपना बनकर मुझसे दूर चले जाना, एक आदत सी हो गई थी तेरी। मेरी खुशियों को रौंद कर अपनी खुशियाँ सजाना, एक आदत सी हो गई थी तेरी। तेरा मुझे हर बार धोखा देना, और मेरा हर बार तुझे अपनाना, एक आदत सी हो गई थी तेरी। तेरे इस आदत को हर बार मेरा भुलाना, तुझे अपना बनाना, एक आदत सी हो गई थी मेरी। तो आशा है कि ये कविता भी आप लोग को बहुत अच्छी लगी होगी। एक और कविता मैं आपको सुनाना चाहूँगी। ये कविता मेरी नहीं, किसी और की है, पर वो उन्होंने इतना अच्छा इसे रचना किया है कि मुझे इसे गुनगुनाने की इच्छा हो रही है। तो मैं आप लोगों को ये सुना रही हूँ। हंसाता वही है जिसने जिसने दर्द सहा हो, प्यार को समझा वही है जिसने जिसने कभी धोखा खाया हो। चलना सिखाता वही है जिसने जिसने कांटों की
चुभन सही हो, खिलाता वही है जिसने जिसने भूख सही हो। रूह में समाता वही है, रूह में समाता वही है जिसने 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 प्यार किया हो। दर्द छुपाता वही है, दर्द छुपाता वही है जिसने जिसने मरहम लगाया कभी हो। हंसाता वही है जिसने जिसने दर्द सहा हो। तो ये कविता भी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। इस कविता के साथ मेरी एक और कविता है मेरे पिता पर, तो आइए हम उसे सुनते हैं। मेरे हैं आदर्श पित्र, मेरी इज्जत शान पाया मैं, क्षमा करेंगे इस कविता को मैं ठीक से क्रमबद्ध नहीं कर पाई हूँ, तो एक बार फिर से कोशिश करती हूँ आपको सुनाने की। मेरे हैं आदर्श पित्र, मेरी इज्जत शान पाया मैंने है पिता तुमसे ही सम्मान। बाहों का झूला बना झूल रहा दिन रात, पिता है अनोखे है सुनो समझो तुम जज्बात। करे परिश्रम रात दिन, करे परिश्रम रात दिन, सजा दिए अरमान, धरती में दूजा नहीं पापा तुम सा भगवान। संबल मेरे हैं पिता, है वो पालनहार, उनके दम पर है सुखी लो सारा परिवार। सुबह शाम खटते रहे जनक कहाए नाम, चरणों में पित्र आपकी सत सत बार प्रणाम। खूब पढ़े आगे बढ़े यही पिता की चाह, वह पसीना श्रम करे भरते कभी ना आह। बच्चों के खातिर पिता करत निज सुख त्याग, खिला खिला खिलाने वाला खुद पिता सहे खुद की भूख की आग। तो ये कविता भी आपको अच्छी लगी होगी। इस उम्मीद के साथ मैं अब अपने शब्दों को विराम दे रही हूँ। धन्यवाद।